तो ठीक रहा है। अरे लास्ट में भी आप मैंने करेंगे लाइक उतरना है फाइट नहीं उतरेंगे। अरे वही एक स्क्वाड उतरी है जो अपना यहाँ पास अपन लोग जा रहे हैं। चार स्क्वाड आएगी तो आएगी, नहीं तो फिर बाकी स्क्वाड उधर निकल जाएंगे तुम्हारा शूटिंग रेंज है जॉर्जिया की तरफ। कोई नहीं आ रहा तेरी। Marked a location. ये गन क्या वाले शैडो का गन गन नहीं है क्या? रुक जा शैडो गन दे दो। एमपी रखा है क्या? हाँ Okay. हाँ चलो गए। मैं भी वही दूंगा। हाँ चलना है रोजोक। रुको। हमारे में तो बाद लोगों का अपार्टमेंट हमें यहाँ लगाना था। बंदे हैं बंदे हैं बंदे हैं। ये बंदा के गाइस यहाँ से नहीं बनेगा गाइस। अरे यार। अरे गाइस। चलो यार कब तक इन लोगों को करेंगे खाने को। इसमें मोबाइल पे भरोसा नहीं है। रुक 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 रुक। मेन बिल्डिंग में है बे बंदा। हाँ। नई बिल्डिंग में है भाई भाई। देखो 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 आया। अरे भाई बहुत कम रखा है यार। नॉक कैसे नहीं हुआ? एकदम ओपन में जाके क्या मार रहे हो यार तुम? अरे भाई वो भी एकदम ओपन में खड़ा था और इतना पहले मैं उसको मारा हूँ, इतना गोली पड़ी उसने के बाद भी नॉक नहीं हुआ। फिर बस एक मौका दिए और वो लोग आए। Watch out! यहीं पास बैठे यहीं पास अभी अभी भी यही Watch कोने out! में अटका है। साला गलत ही मैं ये गलत रहा हूँ। पीछे भागना पड़ेगा। गन ग्लिच नहीं मांगता है। तो क्या खोपड़िया मांगता तो है? दिखे। हाँ, कौन है? खोपड़िया। अरे नहीं लगेगी। शेडो डीपी चला रहा भाई देख रहा।
आ गए रस किए। हाँ तो कम रस से कर कम दिए। यही है। ठीक है ठीक। अबे इनके साथ कैंपर बने क्या? बहुत अरे सही ओ। भाई। ओके ओके जल्दी हेल्प शो हेल्प शो बहुत शो। तेज बहुत तेज बहुत तेज जा रहा बहुत तेज जा रहा हूँ मैं। अरे छू बे। बच गया। अभी तो भरवा दिए थे उसको। चार बार नॉक हो चुका हूँ मैं। हेल्थ हेल्थ नहीं मेरे पास। भाग बे। बैरिल मेरे को दो, मैं नहीं जानता। एक हम दूं तेरे को? अबे हीलिंग्स नहीं है। नीचे जाना है, नीचे मत ले जाना, ऊपर ले चलो राइट में। वो गाड़ी है वहाँ पे, गाड़ी भी लगी है। Marked a location. गाड़ी लगी है ना? अरे डमी वहाँ खड़ी रहती है। वो गाड़ी है। चलो लगा दो गाड़ी लगाओ आगे। चलाओ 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 मैं फ्यूल भरूंगा। बैठ भाई। Marked a location. मैं Marked a फ्यूल भर रहा हूँ। वहाँ location. कहाँ है? यहाँ पे लगाता हूँ ना, कहाँ वहाँ जाएगा? नीचे तो कुदाएंगे नहीं गाड़ी वो लोग। कुदा दिए। चले आगे, गाड़ी में बैठो। बैक मार यार सिंगल में एकदम अबे सीधा नहीं निकल के यार। रखा। बढ़िया कवर दे रहा, बढ़िया गोली चलाते रहो। बढ़िया। जोन में तो है ना अपन हमें। ये मैच तो जीतना ही है। वैसे जीत तो हर मैच रहे हैं अपन। हेल्थ किट आई नीड हेल्थ किट। अबे हेल्थ किट चाहिए बे। तीसरा बंदा कहाँ हेल्थ है? किट ये ले मेरे से हेल्थ किट लो इधर आओ। अभी मुंह खुल रहा है एक एक करके। अरे मैं नहीं देखा था ना कि मेरे पास भी हेल्थ किट बचा है कि नहीं बचा है। ड्रॉप यहीं गिरा। ये यहाँ इस पार ये Marked a दे रोड दे। पर पीछे location. से। क्यों कर लिया जहर? अच्छा, ओपन है। ओपन इन द चैट। सबसे ज्यादा किल इसी का था जो है। अब अब नहीं रहेगा ना सबसे ज्यादा किल उसका। नाम नहीं रहे। तुम ये हिल करो ऊपर ही। बस ये 4 बंदे बचे हैं पूरे। ये बग्गी खड़ी है नीचे। दो बग्गी खड़ी हैं। नहीं ये हाँ फाइट चल रही है जिनकी।
Marked a location. वो बंदे सब ओपन में भाग रहे हैं। यहीं यहाँ पर Watch out! ये दे बे, वो देखो ओपन में भाग गया साला। जैसे स्कोप ओपन कर रहा हूँ उसे गायब हो जा रहा बंदा। Marked a location. अरे यहाँ पास भी शायद Marked a ये location. एक खाया। इब्राहिम की नहीं लगी है। अरे भाई लगी है मेरी, हेड नहीं लगी है, नॉक बॉडी लगी है। नॉक हो गया होता है वो। बॉडी लगी है। ये नॉक होगा। Watch out! आगे बढ़ो इब्राहिम, 2 नॉक हैं। पीछे ही खड़े हो अभी। Watch out! यहाँ पास Watch out! अरे फ्लैंक नहीं मार रहा होगा यहीं पर। ये इधर आ गया बंदा। वो आया। Watch out! आ रहा अंदर है, इसी के अंदर है, घर के अंदर है, दरवाजे के पास ही बैठा है।